الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى في الكلام الحكيم بعد أن نقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام، ہمارا جو سلسلہ دروس کا چل رہا ہے، ہمارا سبجیکٹ، ہمارا مضمون ہے اسباب زوال امت، یعنی کہ امت مسلمہ میں جو زوال کے وجوہات ہیں ہم ان کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں. خاص طور پر ہمارا فوکس اس چیز پہ ہے کہ قرآن و سنت میں کون سے اسباب جو ہے وہ بتائے گئے ہیں جو امت کے زوال کا سبب بنیں گی، جو امت کے زوال کا وجہ بنیں گے. تو ہم نے آج تک تین اسباب کا ہم نے پہلے ہی تذکرہ کیا ہے، جس میں پہلا والا جو ہمارا جو ہم نے ڈسکس کیا وہ تھا ریلیجیس ایروگنس، یعنی کہ مذہبی تکبر پیدا ہونا کسی کمیونٹی میں ان کے زوال کا سبب بنتا ہے. دا سیکنڈ ون واز لیک آف نالج اینڈ پریولنس آف اگنورنس، علم کا فقدان اور جہل کا زیادہ عام ہو جانا، جہالت کا عام ہو جانا، لا علمی کا عام ہو جانا، یہ ایک بہت بڑی وجہ بنتی ہے ایک امت کے زوال کی. اور تیسرا جو ہم نے وجہ اس کے بارے میں ڈسکس کیا وہ ہے فیکشنلزم، فرقہ پرستی. تو ظاہر سی بات ہے جہاں پہ فرقہ پرستی پیدا ہو جائے، تعصب، اناد اور جھگڑا پیدا ہو جائے تو وہ کمیونٹی بھی زوال پذیر ہو جاتی ہے. تو تین وجوہات کے بعد آج ہمارا اور ایک اس پہ ٹاپک ہے، مضمون ہے، ایک اور وجہ ہم آج زیر بحث لائیں گے. اور یہ وجہ ہے کہ جب ایک کمیونٹی، ہم یہ کہیں گے کہ جب امت مسلمہ اپنے مذہب کو آرٹیفیشلی، مصنوعی طور پر محدود کرے گی، یعنی کہ دین تو اصل میں کافی وسیع ہوگا لیکن یہ اسی دین کو جو ہے ایک محدود دائرے میں اس کو بند کریں گے. اور اس کو جس کے لیے ہم انگلش میں شاید جو موسٹ اپروپریٹ ٹرم ہوگی وہ ہوگی کہ ہم ٹرنکیٹ کرتے ہیں اپنے ریلیجن کو، دیر از ٹرنکیشن آف ریلیجن، ایک وسیع ایک دائرے کو ایک چھوٹے دائرے میں تبدیل ہم کرتے ہیں، یعنی کہ بہت ساری چیزیں جو دین کا حصہ ہے ہم محض کچھ چیزوں کو دین کا حصہ قرار دیتے ہیں، یعنی کہ ایک جز کو ہم دین کہتے ہیں اور جو کل ہوتا ہے اس کے ذریعے سے ہم اس کی نفی کرتے ہیں. تو جب ایسا مسئلہ ہو ایک کمیونٹی میں، ایک امہ اتنا بڑا جرم کرے گی، یعنی کہ بیشتر دین کو جو ہے دین تصور ہی نہ کرے، دین سمجھے ہی نہ، تو ظاہر سی بات ہے کہ وہ امہ بھی جو ہے، وہ کمیونٹی بھی جو ہے وہ زوال پذیر ہو جائے گی، زوال کا شکار ہو جائے گی. تو ہم اپنی بات ایک مثال سے شروع کرتے ہیں جو قرآن میں دی گئی ہے اس کے بارے میں. دیکھیں، آپ جانتے ہیں کہ قرآن میں کافی ساری جو حقائق پیش کیے گئے ہیں، جو لیسنز ہمیں دیے گئے ہیں وہ بنی اسرائیل کے ذریعے ہے، یعنی کہ بنی اسرائیل کا کوئی مسئلہ ہمارے سامنے رکھا گیا، کوئی غلطی ہمارے سامنے رکھی گئی، وہ اس لیے رکھی گئی تاکہ ہم لوگ جو ہے اس سے ایک نصیحت حاصل کرے، کوئی سیکھ حاصل کرے. تو اسی طرح کافی سارے مضامین ہیں، ٹاپکس ہیں جو بنی اسرائیل سے تعلق رکھتے ہیں، اور یہ بھی ایک ٹاپک ہے جو بنی اسرائیل اور پرانی امتوں کے ساتھ جس کا تعلق بنتا ہے. سورہ بقرہ میں اگر آپ دیکھیں گے ورس 83-85 ایک اہم ڈسکشن ہے اس ٹاپک کے حوالے سے. معاملہ یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ معاہدہ لیتے ہیں، وعدہ لیتے ہیں بنی اسرائیل سے، اور اللہ فرماتے ہیں کہ وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ، ہم نے بنی اسرائیل سے ایک میثاق کیا، ایک وعدہ لیا ان سے حلف ہم نے لیا.
वो ये बात थी कि आप सिर्फ अल्लाह की इबादत करेंगे, किसी को शरीक नहीं ठहराएंगे, लेकिन इसके साथ साथ जो है आप लोगों के साथ अच्छा सलूक करेंगे, चाहे वालिदैन हैं या फिर जो आपके रिश्तेदार हैं या फिर यतीम है, मिस्कीन वगैरह लोग हैं, उनके साथ आप अच्छा सलूक करेंगे, या जो राहगीर होते हैं उनके साथ आप अच्छा सलूक करेंगे, और इसके साथ साथ आप लोगों के साथ इन जनरल अच्छे तरीके से या अच्छी बात करेंगे, आप जो है कोई फसाद वाली बात नहीं करेंगे या तनज नहीं करेंगे, बुरा भला नहीं कहेंगे, बल्कि आप लोगों के साथ अच्छी बात और अच्छे तरीके से करेंगे। और इसके बाद इस वादे में इनसे जो एक जो क्लॉज इसमें है वो है कि आप नमाज अदा करेंगे और आप ज़कात जो है वो पे करेंगे। अब यहाँ पे मसला ये आ जाता है कि पहले अल्लाह की तौहीद का तज़किरा हुआ और शिर्क का तज़किरा हुआ, फिर लोगों के साथ अच्छा सलूक करने का तज़किरा हुआ, फिर नमाज का तज़किरा और फिर ज़कात का तज़किरा हुआ, लेकिन अल्लाह सुबहान व तआला फरमाते हैं कि आप में से बेशतर जो लोग हैं वो इस वादे से उन्होंने एराज़ किया, पहले वादा तो किया लेकिन बाद में समीना व असीना, हमने तो सुन लिया लेकिन इस पे अमल नहीं करेंगे। बहरहाल ये इस आयत में नहीं बताया गया समीना व असीना, वो दूसरी आयत में, मगर मामला कुछ ऐसा ही था बनी इसराइल के साथ। अब दूसरी जो आयत है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है इस तनाजुर में। दूसरी आयत मुबारका में यानी 84 वर्स में अल्लाह सुबहान व तआला बनी इसराइल से वादा लेते हैं कि आप एक दूसरे का खून नहीं बहाएंगे, एक दूसरे को अपने घरों से बेदखल नहीं करेंगे। तो ये वादा लिया गया और अल्लाह सुबहान व तआला फरमाते हैं तुम तशहदून, जबकि आप शाहिद थे इस बात पे कि ये वादा आपसे लिया गया। अब जो 85th वर्स है, अल्लाह सुबहान व तआला फरमाते हैं कि आप ही फिर वो लोग बन गए जिन्होंने एक दूसरे का कत्ल किया, जिन्होंने एक दूसरे को घरों से बेदखल किया, और बेदखल ही नहीं किया, उसके बाद उनको कैदी बनाया गया, प्रिजनर्स ऑफ वॉर बनाया गया, और फिर उनसे जो है उनसे रैंसम लिया गया, फदिया लिया गया, उनकी रिहाई पे उनसे पैसे लिए गए ताकि वो अपनी रिहाई हासिल कर सके। तो अल्लाह सुबहान व तआला फरमाते हैं कि जनाब ये तो पहले ही हराम था उनको आप कत्ल करें, उनको बेदखल करें अपने घरों से या फिर उनको कैदी बनाएं, ये तो पहले ही हराम था, तो आपने किस चीज़ के पैसे उनसे लिए? तो फिर अल्लाह सुबहान व तआला फरमाते हैं कि अफतुमिनून बिबादिल किताबी व तकफुरून बिबाद। अब बनी इसराइल का मामला कुछ ऐसा है कि वो कुछ चीज़ों पर तो अमल करते हैं लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनको वो यकसर यक तरफ छोड़ देते हैं, जिनका वो बिल्कुल लिहाज पासो लिहाज नहीं करते हैं। इसलिए अल्लाह सुबहान व तआला फरमाते हैं कि अफतुमिनून बिबादिल किताबी व तकफुरून बिबाद, क्या आप किताब के कुछ हिस्से पे भरोसा करते हैं, ईमान लाते हैं उस पे, एक ज़ाहरी अमल उस पे करते हैं, व तकफुरून बिबाद, और बाकी जो हिस्सा है उस पे जो है कुफर करते हैं, उसका इनकार करते हैं। अब यहाँ जो वर्स 85 में जो मसला हमारे सामने रखा गया है वो ये है कि बनी इसराइल जो है कुछ जो कबाइल हैं उनमें से वो दूसरे कबीलों पर जुल्म किया करते थे, ताकतवर कमज़ोर पे जो जुल्म करता था, तो इस हवाले से बात यहाँ पे हुई है। तो इसका मतलब ये है कि जो आगे वाले मसाइल है यानी कि एक ही खुदा की इबादत करना या फिर नमाज अदा करना वगैरह, तो वो मनासिक वगैरह शायद वो पूरा करते थे ज़ाहरी तौर, लेकिन जो अब हुकूकुल इबाद है उसके साथ ख़ास तौर पर ये कबीलों के दरमियान जो ये ताल्लुक़ होना चाहिए था मसबत, तो इसके लिहाज से वो बिल्कुल दीन की परवाह नहीं करते थे। इसलिए रब अल्लाह सुबहान व तआला इनको मुतनब्बे करता है कि क्या तुम आधी किताब पे कुछ हिस्से पे भरोसा करते हो, ईमान लाते हो, और आधे हिस्से का पे जो है वो उसका इनकार करते हो, उस पे कुफर करते हो? तो अल्लाह सुबहाना व ताला फिर इनको शदीद अजाब की जो है वो बशारा सुनाते हैं, फमा जजा उमय फलुजैल कमीन कुम, तो आप में से अगर कुछ लोग ऐसा करेंगे तो उनके साथ जो है क्या सलूक होगा, इल्ला खिज़्यिन फिल हयात दुनिया, उनका तो मामला ये होगा कि दुनिया में भी अल्लाह सुबहान व तआला उनको जलील करेंगे, रुस्वा करेंगे, व यौमल कियामती युरदून इला अशद अज़ाब, और कियामत में उनको लुटाया जाएगा, उनको जो है सख्त अजाब दिया जाएगा। ये अल्लाह सुबहान व तआला की तरफ से इनको जो है वो वार्निंग दी जाती है। द पॉइंट हेयर इज़ कि एक मजहब का तस्वीर काफ़ी वसी था, इसमें काफ़ी सारे लोगों के हकूक थे, काफ़ी और सारी चीज़ें थी जो इसका एक इंटेग्रल एक अहम जो अज्जा थे वो जो ये चीज़ें थी वो इसका एक अहम हिस्सा था मजहब का। तो इन लोगों ने क्या किया, इन्होंने कुछ हिस्सा बाहर निकाल के कुछ पे अमल करना शुरू कर दिया, और उस चीज़ को जो है उन हिस्सों को उन अज्जा को इन्होंने
दीन के साथ ताबीर किया, उसी उन्हीं चीज़ों को दीन कहा गया। यानी कि एक वसी दायरा है दीन, जिसमें काफ़ी सारी और भी चीज़ें हैं, लेकिन इन्होंने उसको सरफे नज़र किया, उस पर जो है तवज्जो नहीं की, बल्कि एक छोटा दायरा खींच के जो है उस चीज़ को दीन करार दे के उस पर अमल करना शुरू कर दिया। और इन एसेंस ये तो मुतमईन थे, जनाब हम ठीक है, हमने कोई गलती नहीं की या कोई बड़ा मसला नहीं है जो हमने किया। द पॉइंट हेयर इज कि जब एक कम्युनिटी जो है वो जवाल पजीर होने के करीब आ जाती है, जवाल पजीर होने को होती है, तो वो एक बहुत बड़ी गलती ये करते हैं कि वो अपने दीन के दायरे को महदूद करते हैं, दीन के तस्वुर को बड़ा महदूद करते हैं। और दिस इज़ व्हाट हैज़ बीन एक्सप्लेन टू अस इन दिस वर्स रिगार्डिंग बनी इसराइल। तो ये बेसिकली हमने एक आइडिया आपके सामने रखा कि ये दीन को महदूद करना हम किसे कहते हैं, और इसके लिए हमने एक एग्जांपल ली जो बनी इसराइल की जो है एग्जांपल है। अब देखिए, दीन के साथ दो बहुत ही अहम मसाइल हो जाते हैं जिसकी वजह से दीन जो है ये अपनी असल हैयत में नहीं रहता, और फिर इसका जो इस्तेमाल होता है वो काफ़ी गलत इस्तेमाल होता है। एक मामला दीन के साथ ये होता है कि दीन को महदूद किया जाता है कुछ खास रस्म व रिवाज के साथ, कुछ खास मनासिक के साथ, कुछ खास अकायद के अकीदों के मसाइल के साथ जो है उसको महदूद किया जाता है, और जो वसी एक तसव्वुर होता है उसको सरफ़ नज़र किया जाता है। दूसरा ये मसला दीन के साथ होता है कि दीन को स्ट्रेट अवे जो है इस्तेसाल के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो दैट द सेकेंड इशू जो है वो आने वाले हम लेक्चर में इंशाल्लाह ताला वो पेश करेंगे, लेकिन आज का जो हमारा मजमून है, जो फोकस हमारा है, वो यही है कि दीन को महदूद करके एक कम्युनिटी जो है वो अपने आप पे जवाल मुसल्लत करती है। तो इसके लिए हम और कुछ एग्जांपल्स देंगे ताकि ये बात हमारे जहन में आ जाए, जहन नशीन हो जाए कि हमने दीन को जो है महदूद नहीं करना चाहिए, बल्कि दीन को अपने असल हैयत में, असल तनाजुर में जो है देखने की कोशिश करनी चाहिए। अब आपने ये वाक़ा तो मेरे ख्याल से सब साथियों ने तकरीबन सुना ही होगा कि वो कुछ सहाबा थे रिदवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन, और वो अजवाज मुतहरात रिदवानुल्लाह ताला अलैहिन उनके घरों में गए और उनसे ये पूछा कि जो पैगम्बर अलैहिस्सलाम की इबादत के बारे में उनसे पूछा, तो जब उन्होंने रेस्पॉन्ड किया तो इनको लगा कि ये उतनी ज़्यादा इबादत नहीं है। तो उनको तो तस्वुर ये था कि शायद बिल्कुल एक लम्हा भी नहीं गुजरता होगा इबादत के बगैर, हालांकि एक मुसलमान का उठना बैठना, सोना, कलाम करना, खाना पीना, सब चीज़ें जो है अगर ये अल्लाह की रज़ा के मुताबिक है तो फिर ये इबादत ही है। बहरहाल उनको ये तस्वुर था कि शायद रोज़ा नहीं छोड़ते होंगे, फिर नमाज नहीं शायद छोड़ते होंगे, कुछ ऐसा मामला था उनके साथ। लेकिन अब जब इन्होंने ये देखा कि मसला कुछ इनके तवक्कात के बरक्स है, तो इन्होंने फैसला किया कि पैगम्बर अलैहिस्सलाम की ज़ात मुतहरा वो तो काफ़ी आला व अरफा है, तो हमने उनके साथ जो है अब इस मामले में जो है मुशाबत नहीं करनी चाहिए, हमने जो है ज़्यादा इबादत से अब काम लेना चाहिए। अब इन्होंने फैसला ये किया, एक बंदा ये कहता है कि मैं पूरी रात जो है वो नवाफिल अदा करता रहूँगा, इबादत करता रहूँगा और सोऊँगा नहीं, और एक बंदा जो है वो तो ये कहता है कि जनाब मैं जो है रोज़ा रखूँगा और जो है रोज़ों के बगैर जो है नहीं बैठूँगा, और फिर एक बंदा कुछ ऐसा भी कह रहा है कि मैं जो है ख्वातीन से दूर रहूंगा और जो निकाह है मैं निकाह नहीं करूंगा। और इनका मकसद जो होता है वो तो ज़ाहरी तौर पर एक नेक मकसद है, वो एक अच्छा मकसद दिखता है, और मकसद ये है इनके मुताबिक कि हमने अपनी जान, हमने अपना टाइम जो है वो दीन पे सरफ करना है, किसी और चीज़ से हम जो है हम मशगूल नहीं होंगे, किसी और चीज़ में हमारा अटेंशन किसी और चीज़ में डाइवर्ट नहीं होना चाहिए अपार्ट फ्रॉम द वर्शिप ऑफ अल्लाह सुबहानहू व तआला। अब देखिए मसला क्या होता है कि पैगम्बर अलैहिस्सलाम जब ये चीज़ सुनते हैं कि ऐसा हुआ और उन्होंने कुछ ऐसा कहा, तो पैगम्बर अलैहिस्सलाम ने उनको जो है ही रिब्यूक्ड देम इन अ सेंस, उन्होंने उनको तंबेह की कि जनाब आप जो ये स्टेप लेने जा रहे हैं इट इज़ नॉट अकॉर्डिंग टू द इस्लामिक प्रिंसिपल्स, ये इस्लाम के उसूल कवायद के मुताबिक नहीं है। और पैगम्बर अलैहिस्सलाम ने उनको आगाह किया कि देखिए मैं आप में से सबसे ज़्यादा खुशू रखने वाला आदमी हूँ, तकवा रखने वाला बंदा हूँ। अब देखिए उनका मकसद तो यही था कि हमें ज़्यादा खुशू हासिल हो जाए, तकवा हासिल हो जाए, हमारे मरातब में इजाफा हो जाए, उनका मकसद कुछ ऐसा था, और यही कह के वो ये सब चीज़ें करना चाहते थे। द पॉइंट हियर इज कि पैगम्बर अलैहिस्सलाम ने उनको ये बताया कि
मैं सबसे ज़्यादा जो है खुशू रखने वाला हूँ अल्लाह सुबहाना वताला के मुतालिक, और अल्लाह का तकवा ज़्यादा रखने वाला हूँ। लेकिन मैं तो नमाज भी पढ़ता हूँ रात को, और फिर आराम भी करता हूँ, मैं रोज़ा भी रखता हूँ, और कुछ दिन ऐसे भी गुजरते हैं जिनमें मैं रोज़ा नहीं रखता, और मैं तो जो है निकाह भी करता हूँ, मेरे जो है बीवियाँ भी है। फमन रगिब अन सुन्नती फलैसा मिन्नी, अब जो बंदा मेरी सुन्नत को छोड़ दे वो हम में से नहीं है। पॉइंट हियर इज कि ये सहाबा एक ज़ाहरी तौर पर एक अच्छे जज्बे के तहत क्या कर रहे थे, ये दीन को महदूद कर रहे थे, ये नहीं समझ पा रहे थे कि जनाब नींद करना भी इम्पोर्टेंट है और ऐन दीन के मुताबिक है, और फिर जो है रोज़ों के बगैर रहना भी जो है वो भी ऐन दीन के मुताबिक है, और निकाह करना और अज़्दवाजी ताल्लुक पैदा करना ये भी दीन के मुताबिक है। तो ये सब चीज़ें जो है नहीं समझ रहे पा रहे थे, विद इन द इम्प्रेशन दैट कि जनाब हमने ज़्यादा अल्लाह की इबादत करनी है। द पॉइंट हियर इज़ कि अब ये बंदे ये करते तो क्या होता, तो ये होता कि दीन का जो वसी दायरा है वो तो बिल्कुल महदूद हो जाता। अब इनको जो है बड़ा मुतनब्बह किया गया कि अगर आप ऐसा करोगे, फमन रगीब अन सुन्नती फलैसा मिन्नी, अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो फिर आप हमारी सुन्नत के खिलाफ जा रहे हैं, आप हमारे तरीके के खिलाफ जा रहे हैं। तो इनको जो है बड़ी सख्ती से इनको रोका गया, इनको टोका गया कि आप ऐसा जो है बिल्कुल ना सोचे। तो ये एक जो है एक एग्जाम्पल है जो हमें ये बताती है कि दीन को महदूद करने का मामला क्या है, और ये महदूद करना जो है ये गलत बात है हमारे दीन के मुताबिक, पैगंबर अलैहिस्सलाम के इरशादात के मुताबिक। दूसरी एक हम एग्जाम्पल लेते हैं, वो बहुत ही खूबसूरत एग्जाम्पल है, और अगेन हमें ये बात समझ आती है कि दीन को महदूद करना ये ठीक बात नहीं है, बल्कि दीन को अपने वसी तनाजुर में देखने की हमेशा ज़रूरत रहती है। लेकिन कभी कभार क्या होता है कि जो खास तौर पर इबादत गुजार लोग होते हैं, जिनकी तबीयत में इबादत के लिए ज़्यादा मेलान होता है, तो वो ये गलती कर बैठते हैं कि वो महज इबादत पर फोकस करके, मनासिक पर फोकस करके, बाकी जो दीन की जिम्मेदारियाँ हैं जो खलीफा होके एक इंसान को यहाँ पर निभानी है, वो जो है वो सरफे नजर करते हैं। अब वो एक और एग्जाम्पल हम यहां पर लेते हैं। देखिए, जैसे कि बुखारी वगैरह के कुतुब अहदीस में यह हदीस है, जो एक सहाबी थे जिनका नाम है अबू दर्दा रदी अल्लाह अन्हु, तो क्या हुआ कि हज़रत सलमान रदी अल्लाहु अन्हु इनके घर गए, इनकी आपस में इख़वत थी गालिबन, जब ये इनके घर गए तो इन्होंने जो अबू दर्दा की बीवी है तो उनको देखा, उनको अच्छी हैयत में नहीं देखा, जो एक इंसान जो है उसके चेहरे पे खुशी होती है, एक सुकून होता है, इत्मीनान होता है, तो ये सब चीज़ें इन्होंने मिस की हज़रत उम्मे दर्दा के चेहरे पे, उनको उनका लिबास वगैरह हुलिया वगैरह देखा कि ये ठीक नहीं है। तो इन्होंने उनसे पूछा कि माँ शानों की क्या मामला है आपके साथ, तो आप ऐसे हुलिया बना के क्यों बैठी है? तो उन्होंने जवाब दिया कि जो आपका भाई है अबू दर्दा, उसको तो दुनिया की हाजत है ही नहीं, तो जाहिर से मैं किसके लिए बनूँ संवरूँ और किसके लिए मैं जो है वो खुशी पैदा करूँ, तो या किस चीज़ से मुझे खुशी मिलेगी? तो इनको बात समझ आ गई मामला क्या है। अब अबू दर्दा जो है वो घर आ रहे हैं, अब वो घर आ गए तो हज़रत सलमान रज़ी अल्लाह अन्हु उनके सामने खाना रखा गया, तो पहले हज़रत सलमान ने वेट किया उनका, जब वो आ गए तो उन्होंने कहा कि आप भी खाओ, हज़रत सलमान ने हज़रत अबू दर्दा से कहा कि आप भी खाओ। अब जो है अबू दर्दा ने रोज़े रखे हैं, जैसे कि ऐसे पहले वाले केस में हमने देखा कि ज़्यादा रोज़े रखना ये खुदा के ज़्यादा करीब ले जाएगा, तो हज़रत सलमान रज़ी अल्लाह अन्हु ने इनको जो है मजबूर किया कि जनाब मैं भी नहीं खाऊंगा अगर आप नहीं खाएंगे, तो ये खाने पर मजबूर हो गए। अब नफली रोज़ा हो तो वो तो तोड़ सकता है बंदा, इसमें कोई हर्ज नहीं है। अब देखिए क्या होता है कि अब थोड़ा टाइम गुजरता है, रात का वक्त था, तो अबू दर्दा खड़े हो गए वो इबादत करने के लिए, सलाह अदा करने के लिए, नमाज पढ़ने के लिए, नवाफिल अदा करने के लिए, तो हज़रत सलमान रज़ी अल्लाह अन्हु उन्होंने उसको रोका। अब दूसरी बार कुछ ऐसा ही होता है, कुछ टाइम के बाद तो फिर उन्होंने रोका, अब तीसरी बार जो है वो फिर उठ गए, तो या फिर तीसरी बार हज़रत सलमान रज़ी अल्लाह अन्हु ने खुद उनको कहा कि चलिए उठिए, अब हम नमाज पढ़ते हैं, अब हम जो है इबादत करते हैं। द पॉइंट हियर इज़ कि जो हज़रत सलमान रज़ी अल्लाह अन्हु इनको अब नसीहत करते और कहते हैं कि देखिए जो अल्लाह सुबहान व तआला के आप पे हुकूक है, आपके नफ्स के आपके आप पे हुकूक है, आपका जो जो आपकी जो फैमिली है या जो बाकी लोग हैं उनके आप पे हुकूक है,
और हर किसी को आपका अपना हक जो है वो देना पड़ेगा, हर किसी की रिस्पांसिबिलिटी जो है वो ऑन करनी पड़ेगी, उसको जो है निभाना पड़ेगा। तो ये इट इज़ व्हाट आवर रिलीजन डिमांड्स। तो हज़रत अबू दर्दा रदी अल्लाह अन्हु उन्होंने तो ये सब चीज़ें की, लेकिन जाहिर सी बात है कि उनका जो पहला वाला इंटेंशन तो था नेकी का, लेकिन अब उनको जैसे कि उनको रोका गया नेकी से, तो उनके जहन में ये बात रही कि ऐसा हुआ मेरे साथ तो कहीं ठीक है गलत है, तो वो ये पूरा फैसला नहीं कर सके। सो फाइनली व्हाट हैपेंड इज कि पैगम्बर अलैहिस्सलाम के पास ये बात पहुँचाई गई और हज़रत अबू दर्दा रदी अल्लाह अन्हु उनकी तरफ से, तो पैगम्बर अलैहिस्सलाम ने जब ये सारा माजरा सुना, मामला सुना, तो उन्होंने फरमाया कि सदका सलमानुन, सलमान ने आपसे सही कहा। यानी कि हर किसी के हक होते हैं तो हर किसी का हक जो है वो अदा करना होगा। द पॉइंट हियर इज कि हम अगर मजहब को, दीन को जो है महदूद करेंगे और दो तीन चीज़ों को दीन कहेंगे, तो जाहिर सी बात है कि जो काफ़ी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अपार्ट फ्राम वो दो तीन चीज़ें जो है वो हम फुलफिल नहीं कर सकेंगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि एक वसी दीन को महदूद करके जो है हम बुनियादी तौर पर अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटियों से भाग रहे हैं, हम उनको निभा नहीं रहे हैं। और अब अगर ऐसा हम करेंगे तो नुकसान किसका होगा? नुकसान तो इनफरादी तौर पर पहले हमारा होगा कि अगर हम ऐसा नहीं कर रहे हैं कि जो मल्टीपल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हमारी हैं वो हम पूरा करें, और दूसरा फिर नुकसान तो कम्युनिटी का होगा, क्योंकि जो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है विच वी ओ टू आवर फैमिली, फॉर एग्जाम्पल नेबर्स हैं, हमसाया लोग हैं, या फिर कम्युनिटी की तरफ जो हमने हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कम्युनिटी के ताई, तो वो हम पूरा नहीं करेंगे तो फिर कम्युनिटी का भी तो नुकसान होगा। ओवरऑल सोसाइटी जो है वो इस तरीके से जब हम मजहब को महदूद करेंगे, दीन को महदूद करेंगे, वो धीरे धीरे जो है वो कमज़ोर होती जाएगी, खोखला होती जाएगी, और इसका जो है इम्पैक्ट जो है वो अल्टीमेटली हर किसी को फिर महसूस होगा, इससे दीन का जो है वो नुकसान होगा। तो ये मैं अर्ज कर रहा था कि दीन एक वसी फिनोमिनन है, वसी एक मामला है, एक आलमगीर मामला है, तो इसको आलमगीर रहने देना चाहिए। और अगर जो है मेरा मैलान किसी खास चीज़ की तरफ है, तो इसका मतलब ये नहीं कि मैं बस वही बात करूं, वही चीज़ें करूं, और जो दीन का वसी तकाजा है उनसे जो है अपने आप को कट करूं, उनको अपने आप को मुनकता करूं उनसे, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। इसलिए अल्लाह सुबहाना व तआला जब हमें नेकी का तस्वूर देते हैं, जब हमें दीन का तस्वूर देते हैं, तो ये एक वसी तस्वूर है, ये एक बिल्कुल महदूद तस्वूर नहीं है। दो तीन चीज़ों को कह के कहा गया हो कि जनाब इतना ही आपको करना है तो यही हमारा दीन है। जैसे कि आयतुल बिर जो आप जो मशहूर आयत मुबारक है सूरह बकरा में वर्स 177, तो उसमें भी यही बात समझाई गई है कि दीन जो है एक काफ़ी ब्रॉडर फिनोमिनन है और इसको जो है उसी तनाजुर में देखना चाहिए। अब क्या हो रहा था कि कुछ लोग जो है जो जब किबला की तहवील हुई, जब किबला की डायरेक्शन जो है वो चेंज हुई हमारे लिए, तो अब कुछ लोग जो है रुख कर रहे हैं फॉर एग्जाम्पल काबतुल्ला की तरफ, कुछ बैतुल मक़दस, और दो तीन डायरेक्शंस हो गई अब मुसलमानों की, एक है यहूद की, दूसरी है नसारा की, जो है वो तीसरी डायरेक्शन है। तो ये लोगों ने ये तस्वूर किया जैसे कि ये डायरेक्शन ही दीन हमारा है, तो इस पे जो है झगड़ा शुरू करना लोगों ने शुरू कर दिया। तो इसलिए अल्लाह सुबहाना व तआला ने कुरान नाजिल किया कि लैसल बिर्रा अन तुवल्लू वुजूहकुम क़िबला अल-मशरिक वल-मग़रिब। देखिए ये तो बुनियादी मसला नेकी का है ही नहीं कि आप मशरिक और मगरिब की तरफ जो है अपना रुख फेर लें, दिस इज नॉट द फंडामेंटल अबाउट रिलीजन। वलाकिन अल-बिर्रा, और लेकिन मजहब दीन तो ये है, नेकी तो ये है, और फिर अल्लाह सुबहाना व तआला मुख्तलिफ जो है मामलात हमारे सामने रखते हैं, उसमें अकीदा आता है, ईमानियात के मसाइल आते हैं, उसमें फिर जो है लोगों के साथ सिला रहमी करना, नेकी करना, वो मामला हमारे सामने आता है, और इसी तरह जो है नमाज कायम करना, ज़कात अदा करना, यानी कि मनासिक के मसाइल आते हैं, और फिर एक इंसान अपनी जो उसकी ज़िम्मेदारी है, चाहे वो अल्लाह की तरफ से डाली गई हो ज़िम्मेदारी, या फिर लोगों के तई उसकी ज़िम्मेदारियाँ हो, या फिर उसने कोई ओब्लिगेशन ओन की हो, कोई ज़िम्मेदारी जो है वो किसी जो है किसी फ़ायदे के इवज़ जो है इख्तियार की हो, तो वो सब ज़िम्मेदारियाँ एक बंदे को निभानी चाहिए। तो यही मज़हब हमें बताता है। और फाइनली ये कि जो दीन है ये हमें कभी आजमाता भी है, हमसे सब्र का जो है तकाजा करता है, हमसे
ثابت قدمی کا تقاضا کرتا ہے. تو یہ سب چیزیں جو ہے وہ دین میں شامل ہے, نیکی کے ایک تصور میں شامل ہے. مائی پوائنٹ ہیئر از کہ جو دین کا جو تصور ہے وہ کافی وسیع معاملہ تصور ہے, عالمگیر تصور ہے, یونیورسل نیچر ہے ریلیجن کا. اور اس کو اگر ہم ایک کمپارٹمنٹ میں, ایک چھوٹے سے کمپارٹمنٹ میں بند کریں گے تو یہ دین کے ساتھ زیادتی ہوگی, اپنے آپ کے ساتھ زیادتی ہوگی, اور اس کی وجہ سے ظاہر سی بات ہے کہ ایک کمیونٹی میں جو ہے وہ زوال پیدا ہو جائے گا. کیونکہ دھیرے دھیرے جب یہ کافی ساری ریسپانسبلٹیز فلفل کریں گے ہی نہیں, یہ سمجھ کے کہ یہ دین کا حصہ نہیں ہے, تو یہی سوسائٹی جو ہے, کمیونٹی جو ہے وہ کمزور ہو جائے گی. ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ دین کے لیے جو ایک اہم اصطلاح استعمال ہوئی ہے وہ ہے معروف, کیونکہ جو معروف اور منکر کا کمبینیشن ہی بنیادی طور پر ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ ہمارا دین ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہ کنتم خیر امہ اخرجت للناس, آپ تو بہترین امت ہے جو لوگوں کے لیے سامنے لائی گئی. تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر, آپ معروف, آپ اچھائی کا حکم کرتے ہیں لوگوں کو اور برائی سے ان کو روکتے ہیں. تو یہ اچھائی اور برائی, تو یہی تو سبجیکٹ میٹر ہے ریلیجن کا, مذہب کا, تاکہ ہم اچھائی میں جو ہے وہ انگیج ہو جائے اور جو برائی ہے اس سے ڈس انگیج ہو جائے, برائی کو سے خود کو منقطع کرے, خود کو اس سے دور کرے. اور اسی طرح پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام کی ذمہ داری, ان کا مشن جو بیان ہوا ہے سورہ اعراف میں ورس 157, اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وَيَأْمُرُهُمْ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْحَاهُمْ عَنِ الْمُنْكَرِ, پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام لوگوں کو امر کرتے ہیں, حکم کرتے ہیں معروف کا اور منکر سے ان کو روکتے ہیں. اب اگر ہم اس اصطلاح کے پہ فوکس کریں گے, معروف کی جو اصطلاح ہے, امام راغب اپنی کتاب, بڑی مشہور کتاب ہے مفردات, اس میں فرماتے ہیں, جو قرآنی اصطلاحات پہ ہے, قرآنی ٹرمز پہ بک ہے, وہ فرماتے ہیں کہ یہ معروف بنیادی طور پر ہر وہ شے, ہر وہ عمل جو عقل سے یا پھر شریعت کے نقطۂ نگاہ نظریے سے صحیح ثابت ہو جائے تو اس کو ہم معروف کہیں گے, اور وہ عمل, وہ اعمال جو عقل سے یا پھر شریعت کے نقطۂ نگاہ جو ہے وہ برے ثابت ہو جائیں گے تو ان کو ہم منکر کہیں گے. دا پوائنٹ ہیئر از کہ یہ جو معروف کا کنسیپٹ ہے, اٹ از ویری براڈ کنسیپٹ, اٹ از ناٹ اے نیرو کنسیپٹ, یہ صرف کچھ مناسب کی ادائیگی تک محدود نہیں, بلکہ یہ ایک بڑا براڈ کنسیپٹ ہے جس میں ہر اچھی چیز آئے گی اور منکر ہر بری چیز, جو چاہے ہمیں عقل سے سمجھ آئے یا پھر شریعت کے نظریے سے سمجھ آئے, حکم سے سمجھ جائے یا اپنے تحقیق کے ذریعے سے سمجھ آئے. تو یہ معروف و منکر کا جو مجموعہ ہے یہی ہمارا دین ہے. دا پوائنٹ ہیئر از کہ اگر ہم اب معروف کو جو ہے محدود کریں گے دو چار چیزوں کے ساتھ, منکر کو محدود کریں گے دو چار چیزوں کے ساتھ, تو ہمارے مذہب کا تصور بھی بگڑ جائے گا اور ہم بھی بگڑ جائیں گے, حالانکہ ہمیں خود لگتا ہوگا کہ ہم تو مذہب پہ جو ہے چلنے والے ہیں. اور پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک حدیث مبارک میں فرمایا جو بخاری مسلم میں موجود ہے, کل معروف صدقہ, ہر معروف جو ہے, ہر اچھا کام جو ہے یہ تو صدقہ ہے, یعنی کہ ہر اچھے کام کی امپورٹنس ہے. اگر ہم نے محدود کیا, جناب یہاں تک ہی امپورٹنس ہے, یہ سب اچھے کام جو میں لسٹ آپ کے سامنے رکھتا ہوں یہ اچھے کام ہے اور انہی کو ہم نے جو ہے فالو کرنا ہے, اپارٹ فرام دیٹ جو بہت ہی بڑا ایک فرصت ہو سکتا ہے پوٹینشلی اچھے کاموں کا, وہ نیگلیکٹ کریں گے تو اس سے ظاہر سی بات ہے ہمارا نقصان ہوگا. تو دا پوائنٹ از کہ ہم نے معروف کے تصور کو محدود نہیں کرنا چاہیے, مذہب کے تصور کو محدود نہیں کرنا چاہیے. ہم کچھ مثالیں یہاں پہ لیتے ہیں تاکہ ہمارے ذہن میں یہ بات آ جائے کہ یہ دین کا جو کنسیپشن ہے یہ کافی وسیع ایک کنسیپشن ہے, دین ایک وسیع ایک مسئلہ ہے, فینومنن ہے, تو اس کو ہم نے اسی تناظر میں ہم نے اس کو دیکھنا چاہیے. ایک حدیث مبارک میں آیا ہے جو صحیح مسلم وغیرہ خطبہ حدیث میں درج ہے, اور اگر آپ ریاض الصالحین جو ہے وہ اسٹڈی کریں گے تو حدیث 135 وہاں پہ درج کیا گیا ہے امام نووی کی طرف سے. اب فرماتے ہیں کہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ما من مسلم یغرس غرسا الا کان ما اکیل منہ لہ صدقہ, ایک مسلم جب ایک پودا جو ہے لگاتا ہے تو جب فصل بناتا ہے ہم یہ کہیں گے کہ اب وہاں سے جو بھی کھائے گا تو یہ ایک مسلمان کے لیے صدقہ ہے. اب دیکھیں پیڑ لگانا
इससे जाहिर सी बात है अगर आप एक पेड़ लगाएंगे, अगर फ्रूट्स भी ना हो तो ये तो ऑक्सीजन प्रोवाइड करता है, ये किसी बंदे को शेड प्रोवाइड कर सकता है या फिर आगे जाके वुड प्रोवाइड कर सकता है, टिम्बर प्रोवाइड कर सकता है। तो पेड़ लगाना, पौधा लगाना, पैगंबर अलैहिस्सलाम हमें एनकरेज करते हैं कि यू गो फॉर इट एंड बिकॉज इट इज़ सोर्स ऑफ गुडनेस फॉर यू, ये आपके लिए जो है नेकी का मामला है, ये आपको सवाब जो है आपकी लेजर में ऐड कराएगा। और पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अगर चोरी भी हो जाए या कोई जानवर खाए या कोई भी इसका इस्तेमाल करे तो आपके लिए इस चीज़ को सदके में दर्ज किया जाएगा। अब देखिए ये कितना बड़ा मसला है और दीन, हमारा दीन इसको कितनी इंपॉर्टेंस देता है कि देयर शुड बी वी शुड बी कॉन्शियस अबाउट दिस कि हमें खुराक की ज़रूरत है, हमें पौधों की ज़रूरत है, हमें ग्रीनरी की ज़रूरत है, ऑक्सीजन वगैरह माहौल के बेहतर होने के लिए पौधों का बड़ा किरदार रहता है। तो जब हम दीन की बात करते हैं आमतौर पर हमें उस वक्त लगता है कि बिगाड़ पैदा हो गया जब कोई पर्दा ना करे, कोई हमारी माँ बहन या समाज में कुछ ऐसा ऐसे फहश का में शुरू हो जाए, हमें लगता है कि दीन खतरे में आ गया। ये सही बात है कि कुछ चीज़ें जो गलत होती हों हमारे दीन के नुक्ते निगाह से, हमने उसके लिए कोशिश करनी चाहिए कि वो सुधर जाएं, कम्युनिटी जो है वो इट शुड कम क्लोजर टू रिलीजन। लेकिन जब हम बस कुछ चीज़ों के मुतल्लिक हसास बनेंगे, जनाब अब तौहीद का जो उसूल है उसको जो है अपहोल्ड नहीं लोग करते हैं तो हम बड़े हसास बनते हैं, इसके बारे में हम ऑर्गेनाइजेशन सेटअप करते हैं, फिर वो बड़ा काम करती है और इस चीज़ का बड़ा प्रचार करती है। इट इज़ गुड थिंग, इट्स नॉट बैड थिंग अगर हम एक अच्छा काम करते हों, लेकिन एट द सेम टाइम अगर हम ये एहतसाब अपना करें एज अ सोसाइटी, एज अ कम्युनिटी के हमारे अंदर कितनी ऑर्गेनाइजेशन हैं जो अब इस हदीस को फुलफिल करने के लिए काम करती है, यानी कि ऑर्गेनाइजेशन विच प्रमोट प्लांटेशन, प्लांटिंग ऑफ ट्रीज, विच प्रमोट के क्रॉप्स होने चाहिए ताकि लोग जो मुश्किल हालात से गुजरते हैं ताकि उन लोगों तक भी हम अपना खुराक जो है वो पहुंचाए, जो इनक्रेज करेंगे हमें इंडिविजुअल लेवल पे घरों में ये सब चीज़ें करने की, ताकि एक तरगीब दे कि जनाब जो आप नमाज अदा करते हैं इसके साथ साथ जो है प्लांट्स भी लगाया करें ताकि जो है आप और भी सवाब हासिल करें। लेकिन यूजुअली हम इस चीज़ को ऐसे नो प्रेजेंट नहीं करते क्योंकि हमारा जो रिलीजन की कॉन्शियसनेस है वो महदूद है कुछ मनासिक के बारे में, कुछ अकायद के इशूज़ के बारे में, और ये सब चीज़ें जो है हम यूजुअली इनको सरफे नज़र करते हैं। एंड इट इज़ अ वेरी बिग डिलेमा एंड प्रॉब्लम विद वे पीपल, बिकॉज जब हम ये चीज़ें करेंगे नहीं तो जाहिर सी बात है कि हम तो रिलीजन का फुल पर्पज़ फुलफिल नहीं कर रहे हैं। एट द सेम टाइम हमारा इसमें जो नुकसान अगर किसी का होगा वो तो हमारा ही नुकसान होगा, अगर हमारे यहाँ प्लांट्स बराबर नहीं होंगे, अगर हमारे यहाँ पानी जो है वो गंदा होगा, अगर हमारे यहाँ जो है क्लीनलीनेस नहीं है, तो ये सब चीज़ें हमारे लिए प्रॉब्लम है। बट एट द सेम टाइम जब हम ये समझते हैं कि ये बड़ा मसला नहीं है, हम मज़हब के तस्वूर को महदूद करके जो है अपनी जिम्मेदारियों से पीछे रहते हैं। इसी तरह एक हदीस मुबारक में पैगम्बर अलैहिस्सलाम ने वाकया बयान फरमाया कि एक जो है बंदा चल रहा था, कुछ हदीस में एक लड़की का तज़किरा आया है जो बेसिकली एक प्रोस्टिट्यूट थी, जो एक जानिया थी, जो एक अपने जिस्म फरोश औरत थी। तो बहरहाल ये होता है कि एक जानवर जो है उसको पानी की बड़ी अशद ज़रूरत होती है, ये पानी की पानी ना होने की वजह से ये प्यास से मर रहा था। तो अब मैं नटशल में ये कहूँगा, कंक्लूजन में ये कहूँगा कि इसने जो है उसको पानी दिया उस जानवर को, और पैगंबर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इसको जो है इसके गुनाह जो है वो माफ़ किए गए या इसको जो है वो जन्नत में डाला गया, जन्नत में इसका दाखिला हुआ। अब देखिए एक गुनाहगार बंदा जो है वो महज एक अमल करके, यानी कि एक प्यास से जानवर को पानी पिलाता है और उसको जो है इतना बड़ा दर्जा हासिल होता है। तो इससे हमें ये पता चलता है, ये सेंस हमें पैदा होना चाहिए कि ये प्रोविजन ऑफ वाटर जो है, पानी मुहैया कराना, ये कितना बड़ा दीनी काम है। अकॉर्डिंग टू आवर रिलीजन हाउ इम्पॉर्टेंट दिस थिंग इज़, एंड ये कितना एक इंसान को अल्लाह के नज़दीक जो है उसके मरातब बुलंद करा सकता है। लेकिन अगेन द सेम डिलेमा वी आर इन कि हम जो है कुछ चीज़ों को मजहब समझते हैं, दीन समझते हैं, और ये सब चीज़ें जहाँ पे हम देखते हैं, फॉर एग्जांपल मुस्लिम कंट्रीज़ में भी बड़ी बड़ी सिटीज़ है जहाँ पे पानी मुहैया नहीं है, या काफ़ी सारे एरियाज़ दुनिया में है, काफ़ी सारे लोग दुनिया में है जिनके पास पानी नहीं है। हम जाते हैं लोगों के पास और जब हमें लगता है कि हमें दीन का काम करना है तो हम फॉर एग्ज़ाम्पल मस्जिद बनाएंगे, जो अच्छी बात है, हम उनको तौहीद की दावत देंगे, जो बिल्कुल अच्छी बात है। लेकिन एट द सेम टाइम अगर हम उनको
पानी उनके लिए मुहैया नहीं कराते, उनके लिए वाटर रिसोर्सेज अवेलेबल नहीं कराते, तो दैट मीन्स कि वी आर मिसिंग समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ दिस हदीस, कि वो काम जिससे हमारे मरातिब बड़े बुलंद हो जाते और हम नेक लोगों में हमें जो है शामिल किया जाता और अल्लाह सुबहान व तआला हमारे गुनाह माफ़ करता और जन्नत में हमारा दाखिला जो है उसकी इजाज़त देता, तो हम उस काम से जो है वो यूजुअली महरूम रहते हैं क्योंकि हमारा दीन का कंसेप्शन जो है वो काफ़ी महदूद है। तो इसी तरह अगर आप रोड से, अगर हम रोड से कोई जो है कोई इंजरस चीज़, वो चीज़ जिससे किसी को तकलीफ़ पहुंचे, अगर हम वो उठाएं वहां से, तो ये भी बड़े सवाब का काम है। या एक रोड को वाइड करें और लोग वहां से फिर गुजर पाएँ, चल पाएँ, उनके लिए आसानी पैदा हो, तो अल्लाह सुबहाना व ताला इस बंदे के लिए जो है वो जन्नत में एक मुकाम उसके लिए जो है वो फराहम करेंगे। द पॉइंट हेयर इज़ कि ये मिसालें हमें ये बताती हैं और इसकी जैसी काफ़ी सारी मिसालें हम देख सकते हैं कुरान में, सुन्नत में हम देख सकते हैं कि जो नेकी के काम है लेकिन जो हमें लगता है कि उतना ज्यादा मजहब के करीब नहीं है। जैसे कि अभी हम टेक्नोलॉजी की बात करेंगे, ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम का तज़किरा कुरान में है, तो वो एक एरिया में जाता है जहाँ पे लोगों को याजूज माजूज तंग करते थे, तो वहाँ पे वो एक बंड बनाते हैं, एक जो है वॉल खड़ा करते हैं और उससे लोग जो है वो महफूज रहते हैं। तो वो उसके बारे में, उस टेक्नोलॉजी और उसके नतीजे के बारे में, यानी कि वो जो एक दीवार खड़ा करते हैं वो उसके बारे में फरमाते हैं कि हाज़ा रहमतुम मिन रब्बी, ये तो मेरे रब की तरफ से एक रहमत है। तो ये मसला हमने जो है काफ़ी सीरियसली अंडरस्टैंड करने की हमें ज़रूरत है। वी नीड टू बी वेरी कॉन्शियस अबाउट दीज कंसेप्शंस विच आर पार्ट ऑफ रिलीजन बट विच वी समटाइम्स नेगलेक्ट, वी फील दे आर नॉट एज इम्पॉर्टेंट एज मनी अदर थिंग्स। तो नतीजा यही बनता है कि सोसाइटी में इन चीज़ों को करने वाला यूजुअली या तो कोई नहीं होगा या वो लोग होंगे जिनको मज़हब के साथ उतनी वाबस्तगी नहीं होगी। सो दैट बिकम्स अ पैराडॉक्स कि जो काम हमने करने थे वो कोई और जो है वो करता है। तो यूजुअली फाइनली मैं ये अर्ज़ करूँ कि हमारा जो ज़्यादा एम्फेसिस होता है या तो अकाइद पे एम्फेसिस होगा, हमारे बेशतर झगड़े जो है मुख्तलिफ ऑर्गनाइजेशंस के दरमियान, डिनोमिनेशंस के दरमियान, दे आर बेस्ड ऑन द इश्यूज रिलेटेड विद द फेथ, इश्यूज रिलेटेड विद अकीदा। तो हमारा फोकस ये होता है, हम बड़े हसास हैं इसके बारे में और हम यूजुअली हमें अच्छा नहीं लगता, बर्दाश्त नहीं करते कि इसमें हमसे मुख्तलिफ कोई हो। तो ये मसला, ये हमारा सेंट्रल फोकस रहता है जब हम व्हेन वी एक्ट एज रिलीजियस पीपल। तो इसी तरह हम मनासिक के बारे में बड़े हसास हैं, जो कुछ बेसिक चीज़ें जो मनासिक के एतबार से हमने पूरा करनी होती है, विच इज़ इम्पॉर्टेंट, आई एम नॉट सेइंग दिस आर नॉट इम्पॉर्टेंट, बट द पॉइंट इज़ कि हम बिल्कुल इसके बारे में हसास होते हैं। और इसी तरह ऑर्गेनाइजेशंस के बारे में बड़ा हसास होते हैं, हमारे आलिम के बारे में कोई कुछ ना कहे, हमारे ऑर्गेनाइजेशन के बारे में कोई कुछ ना कहे, और इसके बारे में बड़े हम कॉन्शियस होते हैं। और जो चीज़ें अब काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिनके बारे में हम बिल्कुल कॉन्शियस या तो होते ही नहीं या बिल्कुल कम होते हैं, या हम यूँ कहेंगे कि जिनके बारे में मजहबी लोग और मजहबी ऑर्गेनाइजेशंस जो है वो ज़्यादा काम नहीं करते। फॉर एग्ज़ाम्पल इसमें बेसिक जो ईमानियात के मसले हैं या जो स्पिरिचुअलिटी जिसको हम कहेंगे, जिसको हम तज़किया कहेंगे, ये उतना ज़्यादा फोकस में नहीं आता। अकीदे का मसला आता है, आपसी इख्तलाफात का मसला आता है, लेकिन जो एक इंसान का स्पिरिचुअल एनलाइटनमेंट होना चाहिए था वो उतना ज़्यादा फोकस में यूजुअली नहीं आता। हम अपने मसाजिद में ज़्यादा बहस इस चीज़ पे करते हैं कि हमारा अकीदा तो दुरुस्त है, दूसरे का अकीदा जो है वो गलत है। हम यूजुअली इस बात पे बहस नहीं करते कि हम में कौन कौन सी जो है कमज़ोरियां हैं, हम में कौन कौन से शॉर्टकमिंग्स हैं जो हम बड़ी सीरियस गलतियाँ करते हैं, तो यूजुअली वो हमारा फोकस नहीं होता। इसी तरह इखलाक जो है ये एक इम्पॉर्टेंट इन्ग्रीडियंट हमारे मज़हब का है, बल्कि मनासिक का मुकम्मल होने से पहले पैगम्बर अलैहिस्सलाम के बारे में तो यही बताया गया कि वह नकल अला खुल्किन अज़ीम, आप अजीम इखलाक के जो है पैकर है। तो इखलाक का होना एक मजहबी इंसान के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तो पैगम्बर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि बुइस्तु लिउतम्मिम मकारिम अल-अखलाक, हमें तो मबूस इसलिए गया गया ताकि हम जो बेहतरीन अखलाक है इनको तकमील तक पहुंचाएं, इनको अरूज पर ले जाएं। तो इखलाकियात का जो मामला है वो कमज़ोर है। हम तो मस्जिद का भी इस्तेमाल करते हैं
अल्लाह बचाए, काफ़ी सारी जगहों पर बद अखलाकी से के साथ पेश आते हैं, मेंबर पर चढ़ के जो है कौल अल्लाह कौला रसूल कौल अल्लाह व कौला रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जो है इसके दरमियान जो है हम बद अखलाकियाँ करते रहते हैं, एंड इट्स अ वेरी वेरी सीरियस कंसर्न दैट वी नीड टू लुक इन टू। तो इसी तरह गरीबों की जो है माउनत करना, उनका उनके जो है देखभाल करना, तो वी कैन सी दैट वी सेट अप वेरी ह्यूज इंफ्रास्ट्रक्चर्स इन द नेम ऑफ रिलीजन, लेकिन काफ़ी कम हॉस्पिटल्स होंगे, काफ़ी कम हेल्थ सेंटर्स होंगे, काफ़ी कम ऐसे ऑर्गेनाइजेशन होंगी जो स्ट्रेट अवे गरीबों को फ़ायदा देने का काम करते हों इन टर्म्स ऑफ फॉर एग्ज़ाम्पल फूड और इनकम वगैरह, तो ऐसा यूजुअली नहीं होता। इसी तरह आपने रिसेंटली देखा होगा सब कॉन्टिनेंट के बारे में भी है कि जो करप्शन है वो काफ़ी ज़्यादा है, करप्शन इन सब कॉन्टिनेंट जहाँ पे हम मुस्लिम हैं, और काफ़ी सारे मुस्लिम कंट्रीज जो है वहाँ पे करप्शन की लेवल काफ़ी अच्छी खासी है। तो इस चीज़ पे यूजुअली फोकस नहीं होता कि हाउ वी कैन नो कंट्रोल करप्शन और इसमें हम एक पॉजिटिव जो है एक रोल अदा करें ताकि करप्शन का जो है वो खात्मा हो जाए। तो इसी तरह सर्विसेज हम यूजुअली प्रोवाइड नहीं करते, वी डोंट थिंक इस्लाम एज ए सर्विस सो दैट वी हेल्प अदर्स। तो जो पैगम्बर अलैहिस्सलाम की एक बड़ी कोशिश थी कि जो निचला तबका है सोसाइटी का उनके साथ जो है उनको अच्छी फैसिलिटीज़ फराहम हो जाए, उनका उनके साथ जो है वो अच्छा सलूक किया जाए ऑन पार्ट ऑफ द वेल ऑफ पीपल, जो असुदा हुआ लोग हैं उनकी तरफ से, या फिर टेक्नोलॉजी वगैरह, ये हमें मज़हब का मामला लगता ही नहीं है। हालांकि टेक्नोलॉजी इज़ समथिंग विच कैन हेल्प इमेंस नंबर ऑफ़ पीपल इन इमेंस नंबर ऑफ़ वेज, अगर हम टेक्नोलॉजी का सही यूज़ करेंगे तो जाहिर सी बात है कि यू कैन हेल्प अ लॉट ऑफ पीपल। एक पर्टिकुलर डिजीज़ का अगर हम फॉर एग्ज़ाम्पल मेडिसिन ढूंढेंगे, ड्रग ढूंढेंगे, इलाज ढूंढेंगे, तो जाहिर सी बात है इससे तो करोड़ों लोगों का जो है वो फ़ायदा हो जाएगा। या फिर इसी तरह हम बाकी सारी चीज़ें चाहे वो आज के इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन में, अगर हम लोगों की जो है एक सहूलियत पैदा करें, एक आसानी लोगों के लिए पैदा करें, तो वो तो बड़ी अच्छी बात है। उससे जो है इट इज़ द कंसर्न ऑफ अ रिलीजन दैट वी शुड मेक थिंग्स ईजी, युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्रा वला युरीदु बिकुमुल उस्र, बट यूजुअली इट डजंट हैपन। और फाइनल पॉइंट जो यहाँ पर मैं बताना चाहता हूँ कि जब ये दीन को हम महदूद करते हैं तो इससे क्या नुकसान है। देखिए, पहला नुकसान ये होता है कि दीन का तस्वर डिफॉर्म होता है, दीन का तस्वर जो हम वो मसक करते हैं, उसको हम तब्दील करते हैं, हम ये कह सकते हैं इसको हम कहीं का छोड़ते ही नहीं है। क्योंकि जब हम जैसे कि कुरान में बताया गया इन लोगों को कि अफतो मीनू नबिबाद अल किताब व तकफरू नबिबाद, तो उनके लिए जो फिर अजाब की जो जो वार्निंग दी गई है उन लोगों को, बशारत सुनाई गई है उन लोगों को, तो उसे ये पता चलता है कि ये कितना संगीन जुर्म है। तो ये एक मामला है। दूसरा ये कि हम जो नेकी का दायरा है उसको हम बिल्कुल महदूद करके छोड़ते हैं, और काफ़ी सारी चीज़ें जो नेकी के दायरे में यूजुअली है मज़हब के मुताबिक, जनरली है मज़हब के मुताबिक, जैसे पौधे लगाना या फिर वाटर प्रोवाइड करना, थिंग्स लाइक दैट, तो इनको हम righteousness नेकी के दायरे से जो है यूजुअली बेदखल करते हैं, इट डजेंट बिकम आवर सेंट्रल कंसर्न एट टाइम्स। तो इसी तरह हम उन लोगों को भी बेदखल करेंगे जो उनको उतना स्पेस हम प्रोवाइड नहीं करेंगे जो अब ये पब्लिक सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं लोगों को, जो लोगों को केटर करते हैं इन सब चीज़ों के मामले में। तो और एक बहुत बहुत बड़ा नुकसान तो ये है कि जब मैं वो दो तीन चीज़ें करूँगा जिनका जिनके बारे में मुझे तस्वीर है यही मज़हब है, तो मैं तो खुद को बेहतर समझने लगूंगा, मुझे ये तस्वीर जो है ये बूत मुझ पर सवार हो जाएगा कि मैं तो नेक हूँ बाकी लोग नेक नहीं है, और मेरी तबीयत और मेरा रवैया लोगों के साथ जो है वो बदल जाएगा, वो बिगड़ जाएगा। तो ये भी एक बड़ा मसला है, वाई सम टाइम्स वी फील कि जो रिलीजियस लोग हैं वो यूजुअली तुंद जहन होते हैं, वो तलख होते हैं, वो ज़्यादती करके जो है लोगों के साथ या तो बात करते हैं या पेश आते हैं। इसकी वजह यह होती है कि उनको लगता है कि जनाब हम एक हायर स्टेचर पे है और बाकी लोग जो है वो एक वो लोअर स्टेचर पे है। तो ये इस उस वक्त ये मसला बन जाता है जब हमें मज़हब का सही तस्वर नहीं होता, काफ़ी महदूद तस्वर होता है, क्योंकि दो तीन चीज़ें करके हमें लगता है कि जनाब हमने तो कमाल कर डाला, हम तो अब सबसे आगे चले गए, और उसका बड़ा खतरनाक फिर नतीजा निकलता है। एक इंसान की साइकी पे जो इसका इम्पैक्ट पड़ता है वो काफ़ी नेगेटिव होता है। और फाइनली इससे ये भी होता है कि जब हम मज़हब को महदूद करेंगे, आपने अलग दायरे में महदूद किया, मैंने अलग दायरे में महदूद किया,
तीसरा बंदा है इसने अलग जो कुछ अज्जा को पकड़ के बताया कि ये जनाब मज़हब है। अब हर बंदे ने या हर तबके ने जो है कुछ हिस्सों को मज़हब करार दिया और कुछ हिस्सों को एक्सक्लूड किया, और नतीजा यही निकलता है कि एक उम्मा जिसका एक यूनिफाइड एक यूनिवर्सल कंसेप्ट ऑफ रिलीजन होना चाहिए था, ये बट जाती है काफ़ी सारे कम्युनिटीज़ में, ग्रुप्स में। हर ग्रुप का अपना एक अलग अलग तस्वूर ऑफ रिलीजन होता है, या कम से कम यही मामला होता है इनके साथ कि इनको लगता है कि ये सेंट्रल जो है पिलर्स ऑफ रिलीजन है, ये सेंट्रल फोकस ऑफ रिलीजन है, और ये जो ख़ास चीज़ें जिसको ये ज़्यादा अहम तस्वूर करते हैं मज़हब के तनाजरों में, तो ये अब एक ग्रुप के लिए एक है, दूसरे ग्रुप के लिए दूसरा है, तीसरे ग्रुप के लिए तीसरा है। तो नतीजा ये निकलता है कि देयर इज फैक्शनलिज्म। फैक्शनलिज्म कम्स फ्रॉम द फैक्ट दैट वी ट्रंकेट द रिलीजन, वी रिड्यूस इट। ये जो रिडक्शन हो जाती है रिलीजन की, महदूद किया जाता है रिलीजन को, तो इसकी वजह से फैक्शनलिज्म, फिरकापरस्ती पैदा हो जाती है मुस्लिम उम्मा में। और जाहिर सी बात है कि जब ये सब चीज़ें होंगी फ्राम टॉप टू बॉटम, ये सब नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेज होंगे फ्राम टॉप टू बॉटम, तो इसका जो इम्पैक्ट होगा मुस्लिम उम्मा पे वो क्या है, खिज़्युन फिल हयात दुनिया, जैसे कि कुरान ने फरमाया वर्स 85 में सूरह बकरा के, कि दुनिया में भी आप जलील हो जाएंगे, वो यौमल कियामत युरदून इला अशद्दिल अज़ाब, और आखरत में आपको बड़ा शदीद अज़ाब से दोचार किया जाएगा। सो दिस इज़ अ वेरी सीरियस कंसर्न दैट वी नीड टू बी केयरफुल अबाउट, कि ये दुनिया में भी एक कम्युनिटी को रुस्वा करता हो और आखरत में भी एक कम्युनिटी को रुस्वा करता है। तो इसलिए हमने जो है वी नीड टू बी कॉन्शियस अबाउट द फैक्ट दैट वी शुड नॉट रिड्यूस द रिलीजन इट्स स्कोप, एंड इट इज़ वी शुड मेंटेन जो इसकी अपनी हैयत है, जो इसका अपना एक दायरा है, हमने उसको उसी दायरे में देखना चाहिए। हमने अपने अपने दायरे बना के मज़हब को महदूद नहीं करना चाहिए। अल्लाह सुबहान व तआला हम पे करम फरमाए, हमें ये जो है शऊर पैदा करे, हमें ये फहम दे के हम मज़हब को महदूद ना करें और इसको अपनी असल जो हैयत इसकी है उस पर कायम रहने दे। और अल्लाह सुबहान व तआला हमें जो मज़हब को महदूद करना और फिर ये जितना बड़ा गुनाह है और इसके जो कॉन्सिक्वेंसेस है, अल्लाह सुबहान व तआला हमें उन सब चीज़ों से महफूज रखे। अकुलु हाज़ा, अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम।